अस्सलाम वालेकुम जी सारे वीरां मैं तुहाडा वीर समान पट्टी कणकां पक गई ने मुल्ख वढाई शुरू कर दी है लेकिन जो बिच कोई तरीखा मुंडा थे ना उन्हें गानी भी शुरू कर दी है आ जाए रिश्ते पे सारे ये जनाब हम कणक घान लगे ने मशीन आई खड़ी है तो एडे तरीके ने अजे इन्होंने को बरोटे नहीं बजे लेकिन यह कि मशीन आ गई है तो है इन्होंने सारी कणक ज बनने आई पाई दो पहलवान जुड़े ने आ इत्थे ते अल्लाह भाने दो पहलवान है जुड़े ने अपना दो बंदे जेह्ड़े ने सबल है इत्थे इस पूरी टीम दे जेह्ड़े सुब लै लै के टुरे ने पर रख के आंदे ने साढ़े को बज्जा कोई नहीं। अच्छा किन्ने क बंद छड़े च भाई किस टाइम दे अद्धे घंटे दे क्यों करना पिया। अच्छा असल में आवाम खौफजदा हुई गई मौसम की वजह तो बदल भी बने हैं तो हवा भी बड़ी चली है आवाम इस वजह तो भजा भजा बढ़ के गाह चढ़ी गई लेकिन ये भाई और बड़े तरीके ने अजय इन्होंने ढेर सारी बनने आई पाई लेबर बथेरी ने लेकिन मुन भी टाइम तेरा लग जाना है बनने में। भाई ना थ्रेशर मार के अपना टायर फिक्स कर रहे हैं। बहुत तेज हो गई है तो काम बड़ा खराब हो जाएगा तो बदल भी सर नहीं पड़ा है। ये फिर यही चंगा इतने चुने तो ही रहो। तो जी बरोटे जोड़ जोड़ के अड्डा था तकरीबन तैयार हो ही खड़ा है लेकिन अजय कोई बरोटियां की कमी रही है विशकार इतने मौसम भी जो आहिस्ता आहिस्ता खतरनाक होता जाता है बदल सगने हुआ ने तो बिल्कुल कोई नहीं रह गई बहुत तेज चढ़ गई ठीक है
जी काम स्टार्ट हो गया है, मशीन चल गई है। इस बार इस मशीन सिर्फ एक ही घरे की कणक आई है, हम दूजा घर है हमें। जो कट्टे के अगे अगे बरोटे ने होने आधी बारी आई है, कट्टे ही बरीक है जिस चाने में। बारिश कणियां हो रही हैं सोने। अतरों चाह के ले जाना जे ज्यादा की छोरे ने 12 चुआया सार छाल में उचींदा दे। ट्राली लोड हो के फुल हो के आ गई परोटियां नाल।
मशीन तो जो चली है लेकिन अपनी कवरेज कंप्लीट हो गई है। तो उम्मीद करना सारे वीरां वीडियो पसंद आई होनी है और परदेसी भरावां दीयां यादां ताज़ियां हो गई होनियां ने। तो इत्थे वीडियो का एंड करने इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो मिलांगे। तब तक अपना और अपनी जानी का ख्याल रखो।